चेक कर लें भाई, ये वाइब्रेशन कर रही है। शादी वीडियो कर दीजिए। कर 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 कर। अब चेक कर रहे हैं कोयलों को निकाल कर, और इंजेक्टर भी चेक कर रहे हैं कौन सा इंजेक्टर या काम नहीं कर रही या कोयल काम नहीं कर रही। तो दो प्लग मिसिंग, दो केबलें ख़राब हैं इसकी, तो इसलिए मिसिंग कर रही थी गाड़ी। तो जुड़े रहें हमारे साथ एंड तक, ये हमारी वीडियो देखें। अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें। अभी प्लग खोल रहे हैं, प्लग खोलकर साफ करते हैं, तो फिर चेक करेंगे कि क्या मसला आ रहा है, क्यों किस वजह से ये गाड़ी मिसिंग कर रही थी। तो जब भी गाड़ी कोई मिसिंग करे तो फिर उसके पहले तो प्लग वायरों से चेकिंग करनी है, कौन सा इसका सिलेंडर काम कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा। तो जो सा नहीं कर रहा तो उसकी प्लग की वायरें भी चेंज करनी होंगी। प्लग वायरें चेंज किया करें तो इंशाल्लाह फिर करंट आ जाएगा। जैसे ही करंट आएगा तो फिर गाड़ी स्टार्ट होगी। ये इसकी थ्रॉटल बॉडी थी। तो अभी खोल रहे हैं टैपेड कवर खोलते हैं तो फिर देखेंगे। प्लग भी बहुत गंदे थे, एल आया पड़ा था, इसलिए प्लग भी साफ हो रहे हैं। तो ये देखें, ये टैपेड कवर का जंग उतर गया है, टूटा पड़ा है। अब प्लग माशाल्लाह सफा करके फिट कर रहे हैं। फिर फिट करके फिर स्टार्ट करके चेक करेंगे। तो फिर देखेंगे ये नया टैपेड कवर जंग लगाया है, नया डालकर फिट करके चेक करेंगे, स्टार्ट करेंगे गाड़ी को। नया केबल भी डालेंगे, केबल डालकर